एक बच्चा रेलवे ट्रैक पर एक नारियल का पेड़ लगाता है और उसे पानी देता है। धीरे धीरे पेड़ बड़ा हो जाता है और उसमें बहुत सारे नारियल लग जाते हैं। बच्चा उन नारियल को तोड़कर रेलवे स्टेशन पर बेचने के लिए जाता है, लेकिन तभी एक शरारती एनाकोंडा आ जाता है और नारियल के पेड़ से लिपट जाता है और पेड़ को पूरी तरह से तोड़ देता है। बच्चा पेड़ को टूटा हुआ देखकर दुखी हो जाता है और यह बात पुलिस को बता देता है। पुलिस वाले उस एनाकोंडा को पकड़ लेते हैं और उसे जेल में डाल देते हैं। बाद में बच्चा देखता है कि उसी टूटे हुए पेड़ से एक नया नारियल का पेड़ उग आया है, लेकिन बच्चा फिर भी रोने लगता है क्योंकि आपने सब्सक्राइब नहीं किया।